हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। जैसे कि आप लोग जानते हैं DSSS जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट 44/21 का स्किल टेस्ट का एग्ज़ाम अभी चल रहा है। 5 नवंबर को ये स्टार्ट हुआ था। ये लगभग 4 दिसंबर तक चलेगा, 1 महीने चलेगा। मेरा भी एग्ज़ाम है। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि पिछले वीडियो में ये बताया था मैं कि मेरा कब एग्ज़ाम है, और ये भी बताया था कि मैं 13/20 भी क्वालिफ़ाई किया था। स्किल टेस्ट भी क्वालिफ़ाई किया था, जिसमें मेरे 151 मार्क्स थे। स्किल टेस्ट में क्वालिफ़ाई किया, तो कुछ बच्चे को बिलीव नहीं है कि हाँ, आप क्वालिफ़ाई किए थे कि नहीं, आप नहीं दिखा रहे हैं। तो मैं अभी अपना रिज़ल्ट भी दिखा दूँगा कि मैं क्वालिफ़ाई किया था कि नहीं। और इस वीडियो में साथ-साथ मैं ये भी बात करूँगा कि कितने बच्चे टियर 1 के रिज़ल्ट के बाद वो स्किल टेस्ट के लिए क्वालिफ़ाई किए थे, और कितने बच्चे अटेंड किए थे स्किल टेस्ट, और कितने बच्चे उसमें से ई-डोज़ियर के लिए क्वालिफ़ाई किए थे, और कितने बच्चे स्किल टेस्ट को क्वालिफ़ाई किए थे। ये सब मैं अभी बताऊँगा उसमें, क्योंकि ये इम्पोर्टेंट रहता है कि आप देने कितने बच्चे जा रहे हैं, कितने बच्चे उसमें से शॉर्टलिस्ट होते हैं, या इसका फाइनल कट ऑफ कितना जा सकता है, इसको भी, इसके बारे में मैं बताऊँगा। और कुछ टिप्स के बारे में बताऊँगा कि क्या आप एग्ज़ाम हॉल में उसको अपना सकते हैं, जो ये बहुत ज़रूरी होता है। और अभी कितना प्रैक्टिस करना चाहिए आपको, इस सब चीज़ों के बारे में मैं अभी बताऊँगा। अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ कि मैं मैं स्किल टेस्ट क्वालिफ़ाई किया था कि नहीं। जैसे कि दोस्तों ये देख सकते हैं कि मेरा ये जो है परीक्षा कब था, एग्ज़ाम कब था, 4 जून को था, 4 जून। भाई परमानंद इंस्टीट्यूट ऑफ बिज़नेस स्टडीज़ शकरपुर में था, दिल्ली। और दोस्तों ये देखिए, पोस्ट कोड 13/20 और जूनियर क्लर्क का पोस्ट था, और ये मेरा रोल नंबर है जिसमें जो है 6999000166 ये रोल नंबर है दोस्तों। तो चलिए आपको मैं ले चलता हूँ रिज़ल्ट पे, जो 13/20 का रिज़ल्ट रिलीज़ किया था DSSB, उसमें मेरा रोल नंबर है कि नहीं। और उसी से पता चलेगा दोस्तों कि कितना बच्चे क्वालिफ़ाई करते हैं, और कितना अटेंडेंस रहता है इसका। ठीक है दोस्तों, तो देख सकते हैं कि 4 जून को इसका ये मेरा एग्ज़ाम था। और अभी आपको ले चलते हैं ये DSSB का ये ऑफिशियल नोटिस है रिज़ल्ट का। देख सकते हैं कि आपका 4 जून का मेरा एग्ज़ाम था, 18/7 का रिज़ल्ट आ गया था। 18/7 मतलब 18 जुलाई को एक रिज़ल्ट आ गया था, मतलब 1.5 महीने के अंदर में रिज़ल्ट आ गया था। आप लोगों को चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, 1 से 1.5 महीना में रिज़ल्ट आ जाएगा। अभी दिल्ली तेज़ी से कर रहा है अभी काम, क्योंकि अभी वो MCD का चुनाव भी होने वाला है, तो इसमें आप वो थोड़ा तेज़ी से कर रहे हैं। तो ये देख सकते हैं कि आपका जूनियर कलर का 13/20 जो है ये रिज़ल्ट है। इसमें देखिए दोस्तों, ये 2113 कैंडिडेट्स जो है रिटन क्वालिफ़ाई किए थे, मतलब शॉर्टलिस्ट किया गया था 2113 कैंडिडेट्स के, जिसमें से 1507 कैंडिडेट्स अपीयर हुए थे। मतलब देख सकते हैं कितना अटेंडेंस है। और इसमें केवल 1175 कैंडिडेट्स क्वालिफ़ाई हुए स्किल टेस्ट, मतलब कि 1507 में से 1175 लोग क्वालिफ़ाई हो गए, कैंडिडेट्स क्वालिफ़ाई हो गए। और जिसमें से 500 कुछ बच्चे को ई-डोज़ियर के लिए बुलाया गया था, उसके लिए भी शॉर्टलिस्ट हुए थे, जिसमें मेरा नाम नहीं आया था। लेकिन मैं स्किल टेस्ट क्वालिफ़ाई किया था कि नहीं, ये भी आपको दिखा देता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे मेरा क्या रोल नंबर था, 6999001686 यही था ना। यहाँ पे मैं आपको रोल नंबर दिखा देता हूँ, 6999001686। हाँ दोस्तों देखिए, ये मेरा रोल नंबर है, मेरा रोल नंबर है 6999001686। और यहाँ पे आपको जैसे कि एडमिट कार्ड पे में मैं दिखाया था कि 69990016 है, मतलब कि मैं क्वालिफ़ाई हुआ था दोस्तों। ठीक है, इसमें कोई झूठ बोलने की बात नहीं है, मैं आपको पहले भी बोल चुका हूँ, अभी आपको लाइव प्रूफ भी दिखा दिया। ठीक है दोस्तों, अब देखिए, अब बात करते हैं दोस्तों कि इसका फाइनल कट ऑफ कितना जा सकता है। जैसे कि दोस्तों देखिए, मैं आपको पहले टियर 1 के रिज़ल्ट पे लेके चलता हूँ आपको, कि टियर 1 के रिज़ल्ट में कितना इसका कट ऑफ गया था, और कितने बच्चे क्वालिफ़ाई किए थे। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे, ये जो है टियर 1 का रिज़ल्ट है। इसमें सॉरी, 1 मिनट थोड़ा रुकिएगा दोस्तों, सॉरी फॉर इनकन्वीनियंस। इंग्लिश भी नहीं बोलने आती है ठीक से, कोई बात नहीं, आपका हेल्प हो जाता है वो उतना ही काफ़ी है। बस लैंग्वेज क्या होता है, कम्युनिकेशन के लिए एक ज़रिया होता है। हाँ दोस्तों, तो देख सकते हैं यहाँ पे अनरिज़र्व्ड का कट ऑफ कितना गया था, 145.47।
और ओबीसी का कट ऑफ 125.02 और ईडब्ल्यूएस का 132.18। मतलब ये सब टियर 1 का रिजल्ट का है कट ऑफ, जिसमें से आप देख सकते हैं कि पहले तो अपीयर कितना हुए थे, 51,268 कैंडिडेट्स अपीयर हुए थे और क्वालिफाई कितने हुए थे, 2,113 कैंडिडेट्स क्वालिफाई हुए थे फॉर द स्किल टेस्ट। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं 2,114 कैंडिडेट्स क्वालिफाई हुए हैं स्किल टेस्ट के लिए, जिसमें से ये भी लिखा हुआ है। ये कट ऑफ देख लिए। अब आपको लेके चलते हैं वो जो स्किल टेस्ट का रिजल्ट आया था उस पर। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये जो है इसमें ये जैसे कि यहाँ पे बता दिया है कि 1175 कैंडिडेट्स, तो आपको बता ही दिया कि 1175 कैंडिडेट्स जो है वो क्वालिफाई किए थे स्किल टेस्ट, लेकिन केवल 560 कैंडिडेट्स को उसमें से बुलाया गया था ईडोजियर्स के लिए। ठीक है दोस्तों, तो पहले तो आप रिजल्ट देखिए कि अनरिजर्व का 145 गया था कट ऑफ और 10 नंबर सीधे बैठ गया अनरिजर्व का, मतलब कि 150.34 हो गया। ये केवल ईडोजियर के लिए था, आगे फाइनल कट ऑफ के लिए भी कुछ बढ़ा। और फिर ओबीसी का 139 हो गया 125 से, 143 हो गया 132 से ईडब्ल्यूएस का। तो दोस्तों देख सकते हैं ऐसे ऐसे बढ़ा है, मतलब लगभग में 10 नंबर बढ़ाया है ईडोजियर के लिए, 560 कैंडिडेट्स को ईडोजियर के लिए बुलाया। तो दोस्तों ये आप लोग देख लिए कि कितना कट ऑफ हो जा सकता है इसका फाइनल। जैसे कि अभी 147 गया तो समझ लिए 10 जोड़ दीजिए 157 चला जाएगा ईडोजियर के लिए। ठीक है दोस्तों, तो ये है। अभी आप ये तो हो गया, आप रिजल्ट भी दिखा दिया। और अभी देखिए कुछ टिप्स आपको मैं दूंगा कि क्या इसका क्या हो सकता है, मतलब कि मैं कैसे एग्ज़ाम के पहले कैसे मैं कितना देर टाइपिंग करता था और जिसके चलते मैं क्वालिफाई कर पाया। तो देखिए दोस्तों, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। आपको अगर आप प्रैक्टिस पहले से किए हैं, आपको डेडिकेशन है, आपका अच्छा मार्क्स अगर कर रहे होंगे या पहले से किए हैं, तो एग्ज़ाम के अगर 1 महीना पहले भी आप स्टार्ट करेंगे टाइपिंग, तो आप फ्लो मंगाने के लिए वो काफ़ी है। ठीक है, ऐसे टाइप कीजिए रूम अपने हॉल में या जहाँ भी टाइप कर रहे हैं। जैसे कि मैं एग्ज़ाम में बैठा हूँ उसको, मतलब ऐसे क्या होता है कि आप जो एग्ज़ाम हॉल में जाएंगे उससे आप सोचेंगे कि हाँ चलो भाई मैं पहले ऐसे टाइपिंग किया, वो थोड़ा प्रैक्टिस हो जाता है एग्ज़ाम हॉल के जैसा। सोचिए कि मैं एग्ज़ाम हॉल में बैठ के टाइपिंग कर रहा हूँ। और देखिए दोस्तों, जब एग्ज़ाम हॉल में जाइएगा थोड़ा कॉल शांत रहने की कोशिश कीजिएगा, और मतलब कि एग्ज़ाम के बारे में सोचिएगा नहीं कि क्या होगा कैसे होगा, क्या उसके बारे में सोचेंगे तो और नर्वसनेस होगा। ठीक है, और जब स्टार्ट कीजिएगा तो धीरे धीरे स्टार्ट करना है, ना कि जल्दी जल्दी में जैसे इधर उधर का खट खट के आवाज़ आएगा तो उसमें उससे डरना नहीं है, उसके बारे में ध्यान नहीं देना। आपका ना ध्यान देना है कि मैं गलती ना करूं, जैसे कि जो लिखा हुआ है उसको मैं देखूं आराम से, और मैं जो मेरा हाथ पे ध्यान रहेगा और बोर्ड पे ध्यान रहेगा। नोटपैड रहता है, नोटपैड में सब नोटपैड में आपको टाइप करना है, पेज पर पूरा लिखा हुआ होता है, उसको पेज से देखकर टाइप करना होता है। आगे आपको टाइपिंग कीबोर्ड जो होता है वो दराज में रखा हुआ होता है, और आप डेस्क पे उसको रख देंगे और उसमें से देख के टाइप करना होता है। ठीक है दोस्तों, तो टाइप जब भी कीजिए आप कभी भी बुक से ही कीजिए, ऑनलाइन टाइप मत कीजिए, क्योंकि DTPS भी पेज से ही टाइप लेता है। ठीक है दोस्तों, और ये हो गया। और अपना नाखून काट के जाइएगा, क्योंकि बिना जिस तरह आप प्रैक्टिस कर रहे होंगे उसी तरह प्रैक्टिस वहाँ पे भी करना है, नहीं तो नाखून बढ़ जाएगा, फिर उधर उधर हाथ चला जाएगा, इधर उधर फिर टच हो जाएगा, फिर दिक्कत हो जाएगा। ठीक है, और वहाँ पे शुरुआत करना है तो एकदम धीरे धीरे करना है, आगे जाते जाते आपका फ्लो आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। जैसे कि आप दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि ज़्यादा कैंडिडेट 1507 में से 1175 कैंडिडेट, मतलब लगभग 1200 कैंडिडेट्स क्वालिफाई हो गए, तो कितना बढ़िया रिजल्ट आया था आप सोच सकते हैं। ठीक है, हाँ, तो ये कोई बड़ी बात नहीं, 80% लगभग बच्चे क्वालिफाई हो गए हैं। क्योंकि ये जो है ना, मैं जब टाइप करता था मतलब लगभग मेरा 40-45 स्पीड आता था, तो मैं तो श्योर था कि 30 का स्पीड तो आ ही जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और एक्यूरेसी भी मेरा 95 के लगभग 96 ऐसा रहता था, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं। हाँ, गलती करने की कोशिश मत कीजिए, क्योंकि DTPS का अलग ही रूल चलता है, ये SSC का जैसा रूल इसमें नहीं है। ठीक है, तो SSC का रूल है कि आपका 7% अगर आप से ज़्यादा मिस्टेक करते हैं तो आप डिस्क्वालीफाई कर दिए जाएंगे। और OBC और EWS के लिए अलग अलग होता है, सबके लिए अलग अलग होता है, लेकिन इसमें अलग रूल है, इसका अलग बताता भी नहीं है। ऐसे यूट्यूब पर बताते हैं लोग कि एक गलती करेंगे तो 10 स्ट्रोक माइनस हो जाएगा फिर वो, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, उसका अलग रूल चलता है, उसके अनुसार ही अपने फार्मूला पे अपना वो रिजल्ट देता है। ठीक है दोस्तों, आप लोग बस ट्राई कीजिएगा, मैं ज़्यादा गलती ना करूँ, आराम से विदाउट नर्वसनेस मैं टाइप करूँ। ठीक है दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो, अगर कुछ भी हेल्प हुआ हो आपसे, तो आपको इससे
तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं बोल रहा हूँ, मैं ऐसे मैं बोलता नहीं हूँ, मेरा भी हेल्प हो जाएगा। देखिए दोस्तों, मैं भी मेरिट से बाहर हो चुका हूँ। 151 आया था मेरा। जैसे कि मैं एक वीडियो भी बना दिया हूँ, इस पे देख सकते हैं कि मेरा मार्क्स कितना आया था। और फिर यहाँ पे देख ही लिए कि कितना कट ऑफ ई डोजियर के लिए, मैं ई डोजियर के लिए भी क्वालिफाई नहीं हो सका। और इस बार भी मार्क्स उतना अच्छा नहीं है। ऐसे मैं जाऊँगा टाइपिंग देने, क्योंकि वो जो है थोड़ा प्रैक्टिस हो जाता है। आने वाले कल में CHSL का भी एग्ज़ाम आएगा वो टाइपिंग के लिए, तो उसके लिए मैं थोड़ा एग्ज़ाम हॉल से वो थोड़ा फ्रेंडली माहौल बनाना चाहता हूँ, इसलिए मैं जाऊँगा इसको भी देने। चलिए दोस्तों, अगर कुछ हेल्प हुआ हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू, बाय।